हाँ जी दोस्तों, नासिर पिजन पंजाब पे आप सभी भाइयों का स्वागत है। दोस्तों आज आपके लिए 20 से 22 कबूतर लेके आया हूँ। सारे के सारे कबूतर पूरी टॉप की क्वालिटी के, एक से बढ़ के एक कबूतर है। ये लो भाइयों, शौक कर लो कबूतरों का। पूरे लंबे लंबे पतले पतले कबूतर है भाइयों, सारे के सारे। ठीक है, ये लो शौक करें भाइयों एक एक कबूतर का। भाइयों स्क्रीन के ऊपर मेरा नंबर चल रहा है, जिस भी मेरे किसी भाई को जरूरत हो कबूतरों की, ठीक है, मेरे साथ संपर्क कर लेना। ये लो शौक करें भाइयों एक एक कबूतर का। ये सारे के सारे कबूतर भाइयों 10-10 12-12 घंटे उड़े हुए हैं। ठीक है, और नीली छतरी के कबूतर हैं। ये लो शौक करें भाइयों। ये 20 से 22 कबूतर होंगे। इसमें हरे हैं, काले चिन्ने हैं, लाल चिन्ने हैं, ठीक है, लाल रत्ते हैं। ये लो शौक करो भाइयों कबूतरों का। ठीक है भाइयों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जिस भी मेरे किसी भाई को कबूतरों की जरूरत हो, ठीक है, अच्छे कबूतरों की, मेरे साथ संपर्क कर लेना।